उसके बाद हम लोगों का थोड़ा सा एक छोटा सा जैमिंग सेशन है। ओके हाय माय नेम इज सोनिया, आई एम एन एडवोकेट बाय प्रोफेशन बट आई एम एन आई एम अ राइटर। ओके सो वी हैव अ कस्टमर्स हियर, तो अभी हम उनसे पूछेंगे कि हाउ डिड देयर डे गो विद अस, उनको कैसा लगा हमारा। तो शौमिक अभी लंच वगैरह हो गया है, सो व्हाट्स नेक्स्ट? लंच के बाद हम लोगों का थोड़ा सा एक छोटा सा जैमिंग सेशन है, इसके लिए वी हैव मणिदीप एंड प्रतीक। ओके मणिदीप मेरा बहुत पुराना दोस्त है। हाँ मेरा भी कौन से अभी टुगेदर। सो मणिदीप आई ही सपोर्टेड मी इन दिस इवेंट, सो थैंक यू मणिदीप एंड प्रतीक फॉर कमिंग हियर। मणिदीप जस्ट Thank you. First of all, Sunita, for your, you know, noble cause that you are doing. I think it's a very humble thing to do, and I'm privileged to have come here, be a part of it. And I like singing. I'm a musician. I asked my brother to come here and join me for this session, and he never said no to me. And we really looking forward to this, and let's see how it goes. And hope everyone likes it, right? Okay, Pratik, you'd like to say anything? So, again, yeah, it's really good that we have dogs here, and I'm a dog lover. So it's really good to sing for them and their parents. So, looking forward to it. We'll be singing Hindi and English tracks. Yeah. Okay. So, let's see how it goes. So, I do have one question only, Manirip and Pratik. Both of you are friends, and how much long you are singing, and just... A little bit brief, because I've known Manideep for almost 7 years now. We started eight years. Band together. Okay. Eight years. Yeah, I moved to Gurgaon in 2011, and I met Mani in 2013. Okay. And that's when we started a band, music band, starting off with Sound of Swing. So, do you have any YouTube channel or Instagram page where we can follow you and listen? You know. We have parted ourselves, and we're individually, you know, doing. Okay. So, we're going as a musician, not just as okay. a band. Yeah. But we do music together. Okay. So we have different entities that we are taking care of. So Manideep is primarily taking care of Instagram channel. Music. Yeah. Okay. You can search me on Insta as Manideep Paul, Music with Mani. And for Pratik, it's Gig Veda Pratik. Gig Veda. Okay. जितने बार भी भागा भाई की इवेंट होगा तो इस कॉज के होता है मणिदीप एंड प्रतीक, मणिदीप एंड प्रतीक विल बी हियर फॉर, एंड दिस टाइम इट्स स्मॉल बट इट प्रॉमिस नेक्स्ट टाइम इट विल बी ह्यूज। श्योर सो गाइज अब लेट्स सी परफॉर्मेंस एंड वी विल रॉक द स्टेज। थैंक यू। ओके सो ही मींस हम लोग साथे काज करते हैं इगोन जेंडर, सो दैट्स व्हाई वी आर हियर टुडे आई थिंक, एंड आई रियली अप्रिशिएट you friends, you know, you're doing something for the pets, which is a very good deed, you know, and I really appreciate that, and I want to contribute, so that's why I'm here today. So I have invited my friend Pratik, we're gonna have a little bit of these things. Yeah, he doesn't like me. It's okay. I don't like Pratik, but it's okay, I have to be. So Pratik is my ex-bandmate. It's not ex-girlfriend or ex-boyfriend, but ex-bandmate. Yeah. We used to play together. We started our music band together. And we've been very good friends. Maybe we're more like brothers. Yeah. We couldn't make music together as a band,
but I think that did not stop us. So when I asked him for this event, he said, okay, fine, I'm ready to go with you anywhere you say. I said, thank you so much. Alright, so we'll be having a small session together. Basically, we haven't prepared anything, right? This will be a very, very casual session, and I want every one of us to sing along. If you know the song, please sing along. Okay? Right? The first song is sung by Prateek Kumar. My name is Prateek, and the singer is also Prateek. So let's start with it. It's a Hindi song. थोड़ी थोड़ी है सबकी सुनी थोड़ा कुछ तो सबने कहा थोड़ा थोड़ा समझा भी मगर दिल ये माने कहा बस इसकी जिद है दिल बेफिकर लापता कैसी ये जिद है खोकर भी कुछ ना मिला इस दिल की आदत यही है गिरकर संभलता नहीं है जालिम समझता नहीं है ये कोई जुबान दिल बेपरवाह ये दिल बेपरवाह ये दिल बेपरवाह कतरा कतरा हो गया दिल ये बिखरता गया दुनिया बदलती रही टुकड़ों पे चलता रहा बस इसकी जिद है दिल बेफिकर लापता कैसी ये धुन है होकर भी कुछ ना मिला इस दिल की आदत यही है गिरकर संभलता नहीं है जालिम समझता नहीं है ये कोई जुबान ये दिल में परवाह सिंग अलोंग आई एम बेसिकली इनटू वेस्टर्न पॉप एंड दिस काइंड ऑफ स्टफ सो आई बी सिंगिंग रोनन कीटिंग नंबर व्हेन यू से नथिंग एट ऑल आई थिंक यू गाइस नो दैट राइट It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Oh, Mr. Webster could never explain what I hear when you don't say a thing. Smile on your face lets me know that you mean me. That the truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it best, baby, when you say nothing else. If you know the song, please sing along. All day long I can hear people talking out loud. But when you pull me near, you drown out the crowd. Oh, Mr. Webster could never define what's been said between your heart and mine.
the smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it best, baby, when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Nothing at all. साथी तेरा बन जाऊं क्यों है ये जुनून, हर आंसू तेरा पी जाऊं और दे दूं सुकून। हर दिन तुझको चाहूं तेरी राह तकूं, अपनी बाहों में तुझको मैं सलामत रखूं। तेरे ही बारे में है अब हर जिक्र मेरा, हुआ ये कैसा असर है तेरा। कोई नसीहत न चाहूं मैं कोई सलाह, जो रूह ने मेरी तुझे चुन लिया। साथी तेरा बन जाऊं क्यों है ये जुनून, हर सू तेरा पी जाऊं और दे दूं सुकून। हर दिन तुझको चाहूं तेरी राह तकूं, अपनी बाहों में तुझको मैं सलामत रखूं। बाकी है गए तुम गए हम थम गए, हर बात बाकी है गए क्यों, जिए क्यों गए क्यों, जिए क्यों। न आए हो न आओगे, न फोन पे बुलाओगे, थाम के जोश में रिमोट को चुराओगे। न आए हो न आओगे, न दिन भले सताओगे, न रात की मुश्किली बात। ओ सनम मोहब्बत की कसम, ओ सनम
यादों की कसम। सपनों का साया पलकों पे आया, पल में हंसाया सबको रुलाया, फिर भी ये कैसी कमी है। ना जाने कोई कैसी है ये जिंदगानी, जिंदगानी हमारी अधूरी कहानी। पृथ्वी जाना की छोटो होते होते सैटेलाइट और केबल हाथे, ड्रॉइंग रूम में आका भोगे बांधे दे बंदी। भोलेनाथ तेरी कृपा, भोलेनाथ तेरी कृपा, तुझसे ही तो ये जग सारा है, तूने भटके हुए को राह दिखाया है। भोलेनाथा प्यारे बाबा, मेरे बाबा महादेवा, भोलेनाथा प्यारे बाबा, प्यारे बाबा महादेवा। इष्टियामि मंदिरे तुम्हार दर्शन दे दो আমি মন্দিরে তোমার দর্শন নিয়ে দাও, ও ভোলেনাথ মহাদেব দেবর দেব, মাথা জোপিয়ে ত্রিশূল হাতে মহাদেব দেবকে দেব, মাঠে ত্রিশূল শক্তি অবরম পার হ্যায়, তুঝসে হি বিধি কা বিধান হ্যায়, তেরে ক্রোধ কে আগে সব কি হার হ্যায়, ও বাবা তুঝকো সবসে বেহ প্যার হ্যায়। ভোলেনাথ सके तो इसमें जिंदगी बिता दो, पल जो ये जाने वाला है। सो मनीदीप का सेशन तो कंप्लीट हो गया, अभिनंदन। सो व्हाट्स नाउ? सो बेसिकली नाउ वी आर गोइंग टू हैव अ शायरी सेशन, ओके, विद सोनिया शर्मा। शी इज एन एडवोकेट, ओके, एंड इट इज हर हॉबी। सो बिफोर आई से एनीथिंग अबाउट हर, आई विल टेल हर टू इंट्रोड्यूस हरसेल्फ। श्योर। Hi, my name is Sonia. I'm an advocate by profession, but I'm a writer by passion. मुझे लिखना बहुत पसंद है। मुझे लगता है कि जितने भी
फीलिंग्स हैं हम पन्नों पे लिख के उन्हें एक्सप्रेस कर देते हैं. इट्स समथिंग लाइक लिख भी लेती, चीख भी लेती हूँ और आवाज भी नहीं होती. तो okay. मैंने परफॉर्म करा है अभिनंदन के थ्रू. मैं यहाँ पे आई थी okay. तो काफी अच्छा लगा मुझे यहाँ पे आके. अभिनंदन से मैं सेकेंड टाइम मिल रही हूँ. फर्स्ट टाइम भी हम किसी इवेंट में ही मिले थे. हम लोग किसी इवेंट में ही थे. okay. और आज के इवेंट में ही हैं हम लोग. और आगे भी हम लोग इवेंट में, हर इवेंट में मिलते रहेंगे. बिल्कुल बिल्कुल. सो ये सारी चीजें होने के बाद मैं आपसे जैसे पूछना चाह रहा हूँ, दिस इज योर सेकंड इवेंट राइट? अभिनंदन ओके. बट फर्स्ट वन विद वागा. फर्स्ट वन विद वागा. ओके ओके नो प्रॉब्लम. लेट्स सी. थैंक यू. हाय गाइस, मेरा नाम सोनिया है. वैसे तो मैं बाय प्रोफेशन लॉयर हूँ, पर कभी कभी लिखने का शौक है. तो माय पेन नेम इज बेरंग स्याही. तो बेरंग स्याही इज समथिंग कि कोई भी रंग लिखने के लिए मुझे किसी रंग में ढलना नहीं पड़ता. तो उसका इंट्रो ऐसे है कि जनाब वाकिफ है मेरी कलम हम सभी में मौजूद दबे से जज्बातों से. वाकिफ है मेरी कलम हम सभी में मौजूद दबे से जज्बातों से. तभी तो हर रंग लिखने को ये स्याही खुद को बेरंग किए फिरती है. खुद को बेरंग किए फिरती है. तो स्टार्ट करूंगी खूबसूरत एहसास से. अगर हम सबसे बात करते हैं कि किसी भी एक खूबसूरत एहसास को परिभाषित करने के लिए, तो आप कैसे समझा पाओगे किसी को? फिर से कहा किसी ने कि आप सबसे खूबसूरत एहसास को डिफाइन करिए. तो मैंने ऐसे कहा कि अगर तुम कहोगे मुझसे दुनिया के सबसे खूबसूरत एहसास को परिभाषित करने के लिए, तो मैं किसी बच्चे की तस्वीर दिखा मौन हो जाना पसंद करूंगी. हाँ, इतना ही मासूम होता है प्रेम. अगर तुम प्रेम का दायरा सिर्फ एक स्त्री पुरुष जानते हो, तो यकीन मानो बहुत कम जानते हो. तो यकीन मानो बहुत कम जानते हो. तो नेक्स्ट मैंने लिखी थी, मेरे डॉग का बर्थडे था. जैसे जैसे ये लोग बड़े होते जाते हैं, तो हमें इनको खोने का डर होता है, क्योंकि एक लिमिटेड एज होती है, उसके बाद ये रह नहीं पाते हैं. और एक डर होता है कि हाँ, तुमको कहाँ मैं छुपा के रख लूंगी, कोई भी चीज, वक्त या लाइफ, कुछ भी तुम्हें हमसे दूर ना कर पाए. तो उसमें लिखा था कि बता कहाँ रख लूं तुझे छुपा के मैं, दुनिया की नजरों से बचा के मैं. मूंद के तुझको इन आंखों में, आंखों को कभी न खोलूं मैं. सजा के तुझको फोटो पर फिर कभी ना हंसना छोड़ूं मैं. बसा के तुझको हर एक सांस में फिर कभी ना जीना छोड़ू मैं. छुपा के तुझको जोड़े में फिर बालों को कभी ना खोलू मैं. बता कहाँ रख लू तुझे छुपा के मैं, दुनिया की नजरों से बचा के मैं. बुनकर तेरे प्यार को किसी चादर में, खुद को लपेट उसमें फिर कहीं गुम जाऊ मैं. तेरे साए से भी कभी दूर ना जाऊ मैं. बता कहाँ रख लू तुझे छुपा के मैं, दुनिया की नजरों से बचा के मैं. बसा लूं तुझको खुद में, बसा लूं तुझको खुद में, या ढूंढ लूं खुद को तुझ में. बताना कहाँ रख लूं तुझे छुपा के मैं, दुनिया की नजरों से बचा के मैं. दुनिया की नजरों से बचा के मैं. समझ आ रहा है? बिल्कुल पा रहे हो? बिल्कुल. ठीक है. तो एक है, हमें हमेशा लाइफ में ना कुछ प्योर रिलेशंस की तलाश रहती है, और कहीं ना कहीं कुछ अनचाहे रिलेशंस मिल जाते हैं, लाइक नेगेटिविटी, टॉक्सिक, जो टॉक्सिक होते हैं. ठीक है. तो एक लिखी थी तलाश, कि भीड़ बहुत मिलेगी जिंदगी में, मगर तुम कुछ हम सफर तलाश लेना. खुशी में साथ हंसने वाले कम ना होंगे, मगर गम के काले साए में हाथ थामने वाला तलाश लेना. कामयाबी की राह पर साथ दौड़ने वाले हजारों होंगे. कामयाबी की राह पर साथ दौड़ने वाले हजारों होंगे, मगर जो पीछे खड़ा मैं हूं ना, तू कर डर मत. बस कोई इतना ही बोल हौसला बढ़ाने वाला ढूंढ लेना. तुम्हें खिलखिलाकर हंसता देख भ्रमित बहुत होंगे. तुम्हें खिलखिलाकर हंसता देख भ्रमित बहुत होंगे, मगर कोई आंखों में देख तो ठीक तो है ना. बस इतना कहे गले से लगाने वाला ढूंढ लेना. नफरत, ईर्ष्या, पीठ पीछे हाथों में खंजर लिए फरिश्तों जैसे प्रतिबिंब बहुत दिखेंगे, मगर उसकी हिम्मत कैसे हुई. बस इतना कह तेरे लिए अर जाने वाला ढूंढ लेना.
लेकिन अब गौर से सुनो, किसी से ऐसे बनने की अपेक्षा रखने से पहले तुम खुद को किसी के लिए ऐसा बना लेना, तराशना लोगों को आहिस्ता से मगर, तराशना लोगों को आहिस्ता से मगर, उससे पहले खुद को खुद ही में तलाश लेना, खुद को खुद ही में तलाश लेना। चले कंटिन्यू। मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, चोरी करूंगा ऐसे टाइम में। वेरी गुड, सब दिस इज वेरी गुड। एक मशवरा मिलता है हमें लाइफ में ना कोई एक्सपर्ट एडवाइस देने आता है किसी न किसी स्टेज में। तो कोई एक्सपर्ट एडवाइस देने आया था, तो उसको जवाब मैंने दिया और लिख के दिया कि वो मशवरा देते हुए बोले अभी हसीन हो, वो मशवरा देते हुए बोले अभी हसीन हो, चाहने वाले बहुत मिलेंगे मगर दिलबर ऐसा तलाश करना जो झुर्रियों को चुने। मैंने भी धीरे से मुस्कुराकर कह ही दिया, दिलबरों के रंग भी बदलेंगे और ढंग भी, क्यों ना तू खुद का ही दिलबर बन, जिंदगी में यूं ना किसी से उम्मीद वफा रख, चूमने को झुर्रियां खुद ही के सामने अब तू आईना रख। झुर्रियां महबूब के चूमने के मोहताज नहीं, झुर्रियां महबूब के चूमने की मोहताज नहीं, तेरे संघर्ष की निशानी होगी, कोई चूमे तो सही ना चूमे तो सही, ये बात तुझे जहन में अभी से बिठानी होगी, ये बात तुझे जहन में अभी से बिठानी होगी। ओके, सो वी हैव आवर कस्टमर्स हियर, तो अभी हम उनसे पूछेंगे कि हाउ डिड देयर डे गो विद अस, उनको कैसा लगा हमारा म्यूजिक सेशन, सब कुछ कैसा लगा, तो आप लोग बताइए। बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा, हमने सोचा ही नहीं था इधर आके हमें इतना अच्छा एम्बियंस मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा लगा, खूब एंजॉय किया, हमने बहुत एंजॉय किया। मेरे को तो सबसे ज्यादा डोगी अच्छा लगा, आपको मीट किया था और आपने मेरे साथ मीट किया, हमारा ग्रुप के साथ मीट किया, वो अच्छा लगा, और नेक्स्ट टाइम जब अच्छा मीट हो जाएगा ना तब हम लोग और मजा लेकर। ओके संकल्प, तो पूरा दिन इवेंट, डे इवेंट कैसा लगा, तुमने हमारे साथ पहले ओवरनाइट स्टे का इवेंट किया गया, आप ये जो डे इवेंट हमने ऑर्गेनाइज किया ये कैसे लगा, ओवरऑल एक कुछ बताओ कैसा लगा। हाँ मजा आया, थोड़ा धूप थी एक्सपेक्टेशन, या हाँ ये तो बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन हो गया, हाँ पर मजा आया, आई थिंक कोको को घूमने का मौका मिला और डॉग्स के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिला, मुझे मजा आया, खाना फूड वाज गुड और म्यूजिक वाज गुड जो आप लोगों ने बैंड बुलाया था, आई हैड फन, आई थिंक जब आप दोबारा करेंगे आई लुक फॉरवर्ड टू जॉइनिंग। Yeah, definitely. So, as you must know that this is the second time that you know we are here with our pets, you know, having a very, very, very nice time. This is second venture of Paul's. Right. And it has been a successful one, must say. People to come in, take out time from their busy life and, you know, letting their pet enjoy and run around free. Just as the tagline says, unleash and unwind. It was ended. Happened. Yeah, and it was ended a really, really nice one. सो गाइज फाइनली आई होप सो आपने सारे ड्रोन फुटेज और सिनेमेटिक शॉट्स आपने इन्जॉय किए होंगे, एंड शॉमिक व्हाट ए ग्रेट इवेंट, सीरियसली यार मजा आ गया देखकर, और मनीदीप की परफॉर्मेंस तो बहुत अमेजिंग थी, फूड भी काफी अमेजिंग, फूड द स्टेज ऑन फायर सीरियसली, और खाना वगैरह और लोकेशन बहुत अच्छी तुमने सिलेक्ट करी थी। सो कब बुला रहे नेक्स्ट इवेंट पर? नेक्स्ट अप्रैल विल अनाउंस अ डेट वेरी सून, अप्रैल में हम लोगों का नेक्स्ट इवेंट आएगा, दैट विल बी इन हिमाचल। ओके, एंड विल लेट यू नो द डेट्स। ठीक है, बाकी मैं तेरा नंबर, तेरी वेबसाइट और सारे का सारा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, एंड गाइस प्लीज कुछ भी अगर आप दिल्ली एनसीआर से रिलेटेड हो तो आप प्लीज कॉन्टैक्ट करो शॉमिक को ऑन द गिवन नंबर इन द डिस्क्रिप्शन। ओके।